आज इस गाड़ी को खींच के वहाँ दूर फेंक दूंगा। चलें फिर मुकाबला शुरू करते हैं। 1 2 3। तुम्हें शर्म नहीं आती? पहले ही मेरे बच्चे का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं, ऊपर से तुम मुझसे ऐसे काम करवाते हो। हमने कौन सा ऐसा गलत काम करवाए हैं जो हम पे गुस्सा हो रहे हो? तू मुझे ये बता, क्या कभी किसी बाइक ने गाड़ी को खींचा है? नहीं तो फिर मेरे बच्चे से ऐसे काम क्यों करवा रहे हो? उसके इलाज पे मैं लाखों रुपए खर्च कर चुका हूँ। तुम भी उसे कहीं अच्छे डॉक्टर को दिखाओ। कहाँ से ढूंढूं अच्छा डॉक्टर? हमारी बस्ती में एक ज़हीन डॉक्टर आ चुका है, डॉक्टर छोटे खान, उसके पास ले जाओ। लुहार का काम ही अच्छा था, यहाँ तो कोई मरीज ही नहीं आता। जिसका पाँव पड़ेगा इस केले के छिलके पे वो आएगा डॉक्टर ठोठे के क्लिनिक पे। चल बेटा डॉक्टर के पास। अब्बा मैंने गाड़ी खींचनी है। खिंचवाऊं तुमसे गाड़ी? नहीं, मैं डॉक्टर के पास चलूंगा। अबे नशई रुक। अरे अब्बा कहाँ से आ गया? ठोठा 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 कहाँ? मरीज कहाँ है? मरीज कहाँ? क्या हुआ इसे? ये मेरा बेटा है, इस बेचारे के दिमाग का मसला है। सब समझ गया मैं। ये लो दवाई। अरे डॉक्टर साहब मरीज को चेक तो करें, कोई मशीन लगाए, ऐसी दवाई दे दी। प्रोफेशनल डॉक्टर हूँ मैं, मरीज को देखते ही पता चल जाता है। ये लो दवाई और 5000 फीस दो। पागल नहीं हूँ मैं अब्बा, ये तो आपको वक्त बताएगा। अगर मेरा बच्चा तेरी दवाई से ठीक ना हुआ ना, तेरी टेबल के नीचे बम लगा के तुझे भी उड़ा दूंगा। चल बेटे तू अंदर जा, मैं इस नशे की खबर लेके आता हूँ। अब्बा भी कमाल करता है, एक तो पहले से बनियान फटी हुई थी, ऊपर से सारी फाड़ दी। पता नहीं कहाँ छुप गया ये नशई, घर के सारे बर्तन बेच दिए इसने, आखिरी पंखा बचा था वो भी ले गया। पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी जिस दिन ये दोनों पैदा हुए, एक दिमाग से पैदल, दूसरा पूरी बॉडी से पैदल। अच्छा कोई बात नहीं, इस पंखे को बेच के सबसे पहले बनियान लूंगा। बेटे घर का सारा सामान तूने बेच डाला, आखिरी पंखा बचा था, बता वो कहाँ है? अब्बा जी कौन सा पंखा? अरे अभी जो तू लेके आया। हाय हाय अब्बा, इस गरीब पे इल्जाम तो ना लगाएं। इल्जाम? बापू तेरा बेटा नहीं, सीधी तरह बता पंखा कहाँ है? अब्बा जी मुझे नहीं पता। अब्बा जी 2 सेकंड दे, अभी लेके आता हूँ। साला नशई कहीं का। अब उस पागल को देखता हूँ, पता नहीं उसने क्या किया। शौकत भाई बात सुने, आपको एक राज की बात बतानी है। जल्दी बता। आपका बड़ा बेटा पागल नहीं, उसने सारा ड्रामा रचा हुआ है आपका पैसा खाने के लिए। अबे फफूंदी सही बता। अरे मैं सही कह रहा हूँ और इसका इलाज भी कर सकता हूँ। वो कैसे? तू बस इसे सामने वाले मोड़ पे ले आ, बाकी मैं संभाल लूंगा। ठीक है फिर अभी मैं इसे लेके मोड़ पे पहुंचता हूँ। हा, जिस दिन से पागल बनने का ढोंग किया है ना, पप्पा हर एक फरमाइश पूरी करते हैं, मजा आ गया। बेटे शेरू, बेटे आजा, आज तुझे सैर पे लेके चलता हूँ। अब्बा ये कौन है और क्यों मार रहा है इसे? बेटे इसका नाम डॉक्टर फफूंदी है। ये डॉक्टर होके बच्चों को मारता है? ना ना, ये बहुत ज्ञानी डॉक्टर है, ये पागलों का इलाज करता है। ये इसे तब तक मारेगा जब तक ये पागल ठीक नहीं हो जाता। हम क्यों आए हैं इसके पास? बेटे तेरे इलाज के लिए मैं आया हूँ, सारे डॉक्टर मैंने छान मारे, किसी से भी तू ठीक नहीं हुआ। ये डॉक्टर मुझे यकीन है तुझे ठीक करके देगा। मैं नहीं जाऊंगा। ऐसे कैसे नहीं जाना, तेरे तो बड़े चलेंगे। चल। अब्बा मैं पागल नहीं हूँ, मैंने ड्रामा किया था सारा।
अच्छा, इतना पैसा मैंने तेरे इलाज पे वेस्ट कर दिया, तू ड्रामा करता रहा बाप से। तुझे शर्म नहीं आती? Oh, no.